हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एसबीटी प्रो। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो रॉयल इनफील्ड बाइक होता है। देखिए इसमें क्या होता है, खासकर जो चलने के बाद से बाइक क्या होता है कि इसमें टिक टॉक की आवाज़ आने लगता है, जैसे कि साउंड चेंज हो जाता है। तो इसको कैसे सही करेंगे ये आपको बताते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको आरएच साइड में जो दो गियर होता है, जिसको हाइड्रोलिक होता है, वही मेन होता है और उसी से आवाज़ करने लगता है, तो उसको सही करना पड़ता है। तो सही करने के लिए सबसे पहले इसमें ज़्यादा उसको क्या कहते हैं, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा ढीला भी छोड़ दिया जाता है। तो उसको सही करने के लिए सबसे पहले लेके चलते हैं वर्कशॉप पर और उसको फटाफट से खोलकर उसको देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम हुआ। तो लेके चलेंगे और उसके बाद से देखते हैं फिर से इसमें का आप लोग को साउंड दिखाते हैं, पास में लेकर आओ, थोड़ा सा इसे दिखाते हैं हम लोग। देखिए इसको ऑन करने के बाद से देखिए इसका साउंड कैसे चेंज हो गया है। देखिए इसको साउंड सुन सकते हैं कैसे चेंज हो चुका है, इस तरीके से कुछ है। तो दोस्तों मैंने इस बाइक को वर्कशॉप पर लेकर आ गए हैं और इसके बाद से आर एच साइड मतलब कि मेनेट साइड इसको ओपन कर दिए हैं कवर। और उसके बाद से क्या करेंगे, इसको और से मेनेट ओपन करेंगे और ऊपर के टाइपिट केप खोलने के बाद से फिर से मिलते हैं इसको कंप्लीट खोलने के बाद से। फाइनली मैंने इसको पूरी तरह से ओपन कर लिया है मेनेट साइड को, आर एच साइड की ओर से। और मेनेट वगैरह सारा चीज़, प्लेट वगैरह, एलेंकी नट होता है, उसको सब चीज़ ओपन कर लिया है। उसके बाद से ऊपर के जो कैप होता है, जो थी टैपिट कैप होता है, उसको भी ओपन कर लिया है। तो जब भी आपके बाइक में टिक टिक का साउंड आए तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसको क्या करते हैं, वो जो एग्जॉस्ट मतलब क्या कि एक यहाँ पर राइट साइड में एग्जॉस्ट वाला दिखाई दे रहा है और ये इनलेट वाला होता है। ये इनलेट वाला है और उधर वाला एग्जॉस्ट वाला होता है। तो इसी को सेट करना होता है जब भी आपके बाइक में टिक टिक की आवाज़ होने लगे। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो गरारी होता है इसमें चाल आने लगता है, जैसे कि बेरिंग में चाल होता है ना, उसी प्रकार से। तो हम लोग को उसी को टाइट करना होता है। इसमें कुछ टाइमिंग दिए होते हैं, उसी टाइमिंग को सेट करने के बाद से तब हम लोग क्या करते हैं, मेजरमेंट करते हैं, मतलब कि मिलाते हैं। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना होता है कि उसके लिए सबसे पहले अगर इसको इस बात को ध्यान में रखना है कि ना कि उसको ज़्यादा टाइट करना है और ना कि ज़्यादा उसको ढीला भी रखना है। तो नहीं तो क्या होगा कि जो उसमें हाइड्रोलिक लगे होते हैं, उसी हाइड्रोलिक से आपका जो रॉकर होता है वो ओपन होता है और फिर से बंद होता है, एग्जॉस्ट वाला और इनलेट वाला। यहाँ पर थी हाइड्रोलिक के लेवर लगे हुए हैं और इसी से जैसे हाइड्रोलिक ऊपर होता है तो ये हमारा रॉकर ओपन और क्या होता है, क्लोज होते रहता है, दोनों एग्जॉस्ट वाला और इनलेट वाला दोनों भी। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अगर इस तरीके से हाइड्रोलिक भी चेक करते हैं और कई बार हाइड्रोलिक खराब हो जाता है तो हम लोग को पता है थी क्या बोलते हैं, फिर भी वैसे ही आवाज़ करता रहता है। या फिर टिक टिक का, या फिर वो फिल्टर होता है, वो फिल्टर खराब हो जाएगा तभी आवाज़ करेगा, टिक टिक का साउंड आने लगता है। या फिर 4 स्ट्रोक में क्या होता था, मतलब कि BS4 में चारकोल कंडेंसर आता था कैपेसिटर, वो भी खराब हो जाए तो खराब होता है। तो इसको सेट करने के लिए टाइमिंग डॉट क्रैंक में 2 डॉट शाफ्ट है, उसको मिला दिया जाता है और इसको मिलाकर 13 नंबर रिंच से